ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ, ਮੈਂ ਹਾਂ ਸੁਮਨਪ੍ਰੀਤ ਕੌਰ ਅਤੇ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਆਪਣੇ ਚੈਨਲ ਮੈਥ ਵਿਦ ਸੁਮਨਪ੍ਰੀਤ ਕੌਰ 'ਤੇ। ਅੱਜ ਹੈ 28 ਜੁਲਾਈ 2021। ਅੱਜ ਦੀ ਇਸ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ 28 ਜੁਲਾਈ ਦੇ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਕਰੰਟ ਅਫੇਅਰ ਦੇ ਕੁਐਸਚਨ ਕਵਰ ਕਰਾਂਗੇ। ਕੁਐਸਚਨ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਰਿਕੁਐਸਟ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਨੇ ਮੇਰੇ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਅਜੇ ਤੱਕ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਪਲੀਜ਼ ਮੇਰੇ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੋ, ਲਾਈਕ ਕਰੋ ਅਤੇ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰੋ। ਨਾਲ ਹੀ ਨਾਲ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਬੈਲ ਨੂੰ ਵੀ ਔਨ ਕਰ ਲਓ ਤਾਂ ਜੋ ਮੇਰੇ ਆਉਣ ਵਾਲੀ ਹਰ ਇੱਕ ਵੀਡੀਓ ਦੀ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲਦੀ ਰਹੇ। ਹਾਂਜੀ, ਫਸਟ ਕੁਐਸਚਨ ਆ ਸਾਡੇ ਕੋਲ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਦੇਖੋ, ਅਸੀਂ 28 ਜੁਲਾਈ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਤਾਂ 28 ਜੁਲਾਈ ਨੂੰ ਕਿਹੜਾ ਡੇ ਹੁੰਦਾ ਵਾ? ਵਰਲਡ ਹੈਪੇਟਾਈਟਿਸ ਡੇ। ਹਾਂਜੀ, ਫਸਟ ਕੁਐਸਚਨ ਆ ਸਾਡੇ ਕੋਲ। ਹਾਲ ਹੀ ਵਿੱਚ ਮੀਰਾਬਾਈ ਚਾਨੂ ਨੂੰ ਕਿਸ ਰਾਜ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ASP ਦੀ ਉਪਾਧੀ ਦਿੱਤੀ ਹੈ? ਆਪਸ਼ਨ ਏ ਉੜੀਸਾ, ਆਪਸ਼ਨ ਬੀ ਆਸਾਮ, ਆਪਸ਼ਨ ਸੀ ਮਣੀਪੁਰ, ਆਪਸ਼ਨ ਡੀ ਮਿਜ਼ੋਰਮ। ਰਾਈਟ ਆਂਸਰ ਹੈ ਜੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਆਪਸ਼ਨ ਸੀ ਮਣੀਪੁਰ। ਹਾਂਜੀ, ਮਣੀਪੁਰ ਦੀ ਰਹਿਣ ਵਾਲੀ ਮੀਰਾਬਾਈ ਚਾਨੂ ਨੂੰ ਇਸ ਵਾਰ ਮਣੀਪੁਰ ਦੀ ਰਾਜ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ASP ਦੀ ਉਪਾਧੀ ਦਿੱਤੀ ਆ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਓਲੰਪੀਅਨ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਸਿਲਵਰ ਮੈਡਲ ਜਿੱਤਿਆ ਵਾ, ਰੀਸੈਂਟਲੀ ਜਿੱਤਿਆ ਵਾ, ਅਤੇ ਇਸ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਅਸੀਂ ਲਾਸਟ 2 ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ, 26-27 ਦੇ ਵਿੱਚ, 25 ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਸ਼ਾਇਦ, ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਵੀ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਕਿੰਨੇ ਕੁਐਸਚਨ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਰਿਲੇਟਡ ਕੀਤੇ ਆ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ। ਹਾਂਜੀ, ਨੈਕਸਟ ਕੁਐਸਚਨ ਆ ਸਾਡੇ ਕੋਲ। ਹਾਲ ਹੀ ਵਿੱਚ ਵਰਲਡ ਡਰਾਇੰਗ ਪ੍ਰੀਵੈਂਸ਼ਨ ਡੇ ਕਦੋਂ ਬਣਾਇਆ ਸੋਰੀ ਮਨਾਇਆ ਆਣਾ ਸੀ ਇੱਥੇ ਮਨਾਇਆ ਗਿਆ? ਤਾਂ ਆਪਸ਼ਨ ਏ ਆ ਜੀ 25 ਜੁਲਾਈ, ਆਪਸ਼ਨ ਬੀ 24 ਜੁਲਾਈ, ਆਪਸ਼ਨ ਸੀ 27 ਜੁਲਾਈ, ਆਪਸ਼ਨ ਡੀ 28 ਜੁਲਾਈ। ਰਾਈਟ ਆਂਸਰ ਹੈ ਜੀ ਇੱਥੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਆਪਸ਼ਨ ਸੀ ਏ 25 ਜੁਲਾਈ। ਹਾਂਜੀ, ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਸੋਚ ਰਹੇ ਹੋਵੋਗੇ ਕਿ ਇਹ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਕਦੇ ਸੁਣਿਆ ਨਹੀਂ। ਬਿਲਕੁਲ ਨਹੀਂ ਸੁਣਿਆ ਹੋਵੇਗਾ ਤੁਸੀਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਫਸਟ ਟਾਈਮ ਇਸ ਵਾਰੀ ਮਨਾਇਆ ਗਿਆ ਵਾ, ਮਤਲਬ 25 ਜੁਲਾਈ 2021 ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮਨਾਉਣਾ, ਵਰਲਡ ਡਰਾਇੰਗ ਪ੍ਰੀਵੈਂਸ਼ਨ ਡੇ, ਯਾਦ ਰੱਖਿਓ ਜੀ। ਨੈਕਸਟ ਕੁਐਸਚਨ ਆ ਸਾਡੇ ਕੋਲ। ਹਾਲ ਹੀ ਵਿੱਚ ਐਨ ਆਰਡੀਨਰੀ ਲਾਈਫ ਪੋਰਟਰੇਟ ਆਫ ਐਨ ਇੰਡੀਆ ਜਨਰੇਸ਼ਨ ਨਾਮ ਦੀ ਇੱਕ ਪੁਸਤਕ ਲਿਖੀ ਗਈ ਆ, ਕਿਹਨਾਂ ਨੇ ਲਿਖੀ ਆ ਜੀ ਇਹ? ਆਪਸ਼ਨ ਏ ਅਸ਼ੋਕ ਲਵਾਸ, ਆਪਸ਼ਨ ਬੀ ਬਿਮਲ ਜਾਲਾਨ, ਆਪਸ਼ਨ ਸੀ ਅਮਿਤਾਭ ਘੋਸ਼, ਆਪਸ਼ਨ ਡੀ ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਰਾਈਟ ਆਂਸਰ ਹੈ ਜੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਆਪਸ਼ਨ ਏ ਅਸ਼ੋਕ ਲਵਾਸ। ਨੈਕਸਟ ਕੁਐਸਚਨ ਆ ਜੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲ। IFC ਨੇ ਗ੍ਰੀਨ ਹਾਊਸਿੰਗ ਵਿੱਤ ਨੂੰ ਉਤਸ਼ਾਹਿਤ ਕਰਨ ਲਈ HDFC ਲਿਮਿਟਡ ਨੂੰ ਕਿੰਨੇ ਮਿਲੀਅਨ ਦਾ ਲੋਨ ਦਿੱਤਾ ਹੈ? ਆਪਸ਼ਨ ਏ 150 ਮਤਲਬ 150, ਆਪਸ਼ਨ ਬੀ 250, ਆਪਸ਼ਨ ਸੀ 350, ਆਪਸ਼ਨ ਡੀ 450। ਰਾਈਟ ਆਂਸਰ ਹੈ ਜੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਆਪਸ਼ਨ ਬੀ 250, ਮਤਲਬ 250 ਮਿਲੀਅਨ ਦਾ ਲੋਨ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਵਾ IFC ਨੇ ਗ੍ਰੀਨ ਹਾਊਸਿੰਗ ਵਿੱਤ ਨੂੰ ਉਤਸ਼ਾਹਿਤ ਕਰਨ ਲਈ HDFC ਨੂੰ। ਕੁਐਸਚਨ ਨੂੰ ਪੂਰੇ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਸਮਝਣਾ, ਪੇਪਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਐਸਚਨ ਕਿਸੇ ਵੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਘੁਮਾ ਫਰਾ ਕੇ ਆ ਸਕਦੇ ਹਨ, ਇਸ ਲਈ ਮੈਂ ਹਰ ਇੱਕ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਹਿੰਦੀ ਹੁੰਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਕੁਐਸਚਨ ਨੂੰ ਪੂਰੇ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਸਮਝਣਾ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ? ਹੋ ਸਕਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਦਾਂ ਜੇ ਕਿ IFC ਕੰਪਨੀ ਨੇ ਗ੍ਰੀਨ ਹਾਊਸਿੰਗ ਵਿੱਤ ਨੂੰ ਉਤਸ਼ਾਹਿਤ ਕਰਨ ਲਈ 250 ਮਿਲੀਅਨ ਦਾ ਲੋਨ ਕਿਸ ਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਜਾਂ ਫਿਰ ਹੋ ਸਕਦਾ ਇੱਦਾਂ, ਫਿਰ ਆਂਸਰ ਕੀ ਹੋਊਗਾ ਤੁਹਾਡਾ? HDFC। ਜਾਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਇੱਦਾਂ ਆ ਜਾਏ ਕਿ ਕਿਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਉਤਸ਼ਾਹਿਤ ਕਰਨ ਲਈ IFC ਨੇ HDFC ਨੂੰ 250 ਮਿਲੀਅਨ ਦਾ ਲੋਨ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਤਾਂ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਲਿਖੋਗੇ ਜੀ? ਗ੍ਰੀਨ ਹਾਊਸਿੰਗ ਵਿੱਤ ਨੂੰ, ਠੀਕ ਹੈ? ਕਿਸੇ ਵੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆ ਸਕਦਾ ਵਾ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦੀ ਹੁੰਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਕੁਐਸਚਨ ਨੂੰ ਪੂਰੇ ਧਿਆਨ ਦੇ ਨਾਲ ਸਮਝਿਆ ਕਰੋ। ਹਾਂਜੀ, ਨੈਕਸਟ ਕੁਐਸਚਨ ਆ ਸਾਡੇ ਕੋਲ। ਹਾਲ ਹੀ ਵਿੱਚ ਫਕੀਰ ਆਲਮਗੀਰ ਦਾ ਦੇਹਾਂਤ ਹੋ ਗਿਆ, ਉਹ ਕਿਸ ਕਲਾ ਨਾਲ ਮਸ਼ਹੂਰ ਸੀ? ਆਪਸ਼ਨ ਏ ਗਾਇਕ, ਆਪਸ਼ਨ ਬੀ ਚਿੱਤਰਕਾਰੀ, ਆਪਸ਼ਨ ਸੀ ਏ ਅਤੇ ਬੀ ਦੋਵੇਂ, ਆਪਸ਼ਨ ਡੀ ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਰਾਈਟ ਆਂਸਰ ਹੈ ਜੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਆਪਸ਼ਨ ਏ। ਨੈਕਸਟ ਕੁਐਸਚਨ ਆ ਜੀ। ਕਿਹੜਾ ਦੇਸ਼ ਅੰਤਰਰਾਸ਼ਟਰੀ ਸੋਲਰ ਅਲਾਇੰਸ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋਇਆ ਹੈ? ਆਪਸ਼ਨ ਏ ਸਵੀਡਨ, ਆਪਸ਼ਨ ਬੀ ਨਾਰਵੇ, ਆਪਸ਼ਨ ਸੀ ਇਟਲੀ, ਆਪਸ਼ਨ ਡੀ ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਹਾਂਜੀ, ਰਾਈਟ ਆਂਸਰ ਆ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਆਪਸ਼ਨ ਏ ਸਵੀਡਨ। ਹਾਂਜੀ, ਜੇ ਸੋਲਰ ਅਲਾਇੰਸ ਦੀ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਇਹ ਭਾਰਤ ਅਤੇ ਜਾਪਾਨ ਦੋਨਾਂ ਨੇ ਮਿਲ ਕੇ 30 ਨਵੰਬਰ 2015 ਦੇ ਵਿੱਚ ਓਪਨ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ, ਇਹਦੀ ਸਥਾਪਨਾ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਜਾਂ ਫਿਰ ਇੱਦਾਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਹਾਂਜੀ, ਇਹਦਾ ਹੈੱਡਕੁਆਟਰ ਕਿੱਥੇ ਹੈ ਜੀ? ਇਹਦਾ ਹੈੱਡਕੁਆਟਰ ਹੈਗਾ ਸੋਲਰ ਅਲਾਇੰਸ ਦਾ ਗੁਰੂਗ੍ਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਹਰਿਆਣਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੈਂਦਾ ਵਾ। ਹਾਂਜੀ, ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਯਾਦ ਰੱਖਣੀ ਆ ਕਿ ਇਹ ਪਹਿਲਾ ਅੰਤਰਰਾਸ਼ਟਰੀ ਸੰਗਰਾਮ ਆ ਜਿਹਦਾ ਹੈੱਡਕੁਆਟਰ ਭਾਰਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ,
हाँ जी, गुरुग्राम का एक पहला ग्रीन एटीएम स्थापित किया सी गुरुग्राम ने। ये रिलेटिड क्वेश्चन बन सकता है कि गुरुग्राम ने पहला ग्रीन एटीएम स्थापित किया गया गुरुग्राम वालों, या फिर ये बन सकता है कि किस शहर, हरियाणा के किस शहर ने भारत में पहला ग्रीन एटीएम स्थापित किया। तो फिर तुम इदा इदा आंसर की लिखोगे, गुरुग्राम। हाँ जी, नैक्सट क्वेश्चन है जी। सब तो पहला देखो इस गल असी की किसी स्वीडन की, तो स्वीडन बारे गल कर लें। इतों की कैपीटल कि जी स्टोकहोमा, तो करंसी कि स्वीडिश करोना, तो पी एम कौन है इतों के स्टैफन लैफ लैफवन। हाँ जी, नैक्सट क्वेश्चन है साढ़े को, किस देश में नोरो वायरस के संक्रमण के 154 केस दर्ज किए गए हैं। ऑप्शन ए इटली, ऑप्शन बी रूस, ऑप्शन सी यूके, ऑप्शन डी भारत। राइट आंसर है जी मेरे को ऑप्शन सी यूके। नैक्सट क्वेश्चन, किसने लॉन्च की किताब शिफ्टिंग ऑर्बिट्स दी डिकोडिंग ट्रैजेक्टरी ऑफ इंडियन स्टारअप इकोसिस्टम जारी किया है। ऑप्शन ए अशोक लवास, ऑप्शन बी अमिताभ कांत, ऑप्शन सी ए अते बी दोवें, ऑप्शन डी इन्हां विचों कोई नहीं। राइट आंसर है जी मेरे को ऑप्शन बी अमिताभ कांत। नैक्सट, केड़े राज ने आपदा प्रबंधन नूं एक लाजमी विशा घोषित किया है। ऑप्शन ए तमिलनाडु, ऑप्शन बी चीन, ऑप्शन सी उड़ीसा, ऑप्शन डी उपरोक्त सारे। राइट आंसर है जी मेरे को ऑप्शन सी उड़ीसा। हाँ जी, जेकर वीडियो चंगी लगती हो तो प्लीज़ लाइक तो कमेंट जरूर कर देना, तो कमेंट दे विच ये भी दस्या करो कि वीडियो तुहानू किस तरह की लगी, जेकर कोई प्रॉब्लम आती है तो उन्होंने दसो सानू, तां जो असी नैक्सट वीडियो दे विच उन्हों दूर कर सकी। नैक्सट क्वेश्चन है जी साडा, किसी देश दे नाल भारत दे इंदर 2021 दे सैनिक अभ्यास का आयोजन किया है। हाँ जी, किहड़े देश नाल कीता वा भारत ने 2021 का अभ्यास आयोजन किया वा। ऑप्शन ए भारत, ऑप्शन बी रूस, ऑप्शन सी अमरीका, ऑप्शन डी चीन। राइट आंसर है जी मेरे को ऑप्शन बी रूस। हाँ जी, उत्थे कन्फ्यूज करने लिए क्वेश्चन के ऑप्शन इदा दे सकते हैं। हुण आपां इह नहीं कि क्वेश्चन के भारत लिखा तो इत्थे भी भारत लिख देंगे, ठीक है। थोड़े इन्हां गल्लां का ध्यान रख्या करो, ज़्यादातर स्टूडेंट यही करते हैं कि जे भारत क्वेश्चन के आया तो देखिया भारत है तो ये टिक करता। क्वेश्चन समझिया करो जी ध्यान नाल, मैं वार बार कहनी है गल तुहानू। ओलंपिक विच टैनिस सिंगल मैच जीतण वाला तीजा भारती कौन बनिया। ऑप्शन ए मीरा बाई चानू, ऑप्शन बी प्रिया मलिक, ऑप्शन सी सुमित नगल, ऑप्शन डी इन्हां विचों कोई नहीं। राइट आंसर है जी मेरे को ऑप्शन सी सुमित नगल। मीरा बाई चानू पहले ने, प्रिया मलिक ने दूसरे नंबर ते जित के आई सी ए भारत। हाँ जी, हम तीसरे ते सुमित नगल जीते ने। नैक्सट आंसर है जी साढ़े को, सॉरी क्वेश्चन, किस राज विच सोहरा विच हरित सोहरा वण दी शुरुआत की गई है। ऑप्शन ए बंगलादेश, ऑप्शन बी आंध्र प्रदेश, ऑप्शन सी मेघालय, ऑप्शन डी श्रीलंका। राइट आंसर है जी मेरे को ऑप्शन सी मेघालय। नैक्सट क्वेश्चन है जी साढ़े को, किस राज के मुख्यमंत्री बी एस येदियुरप्पा ने आपके आंदे तो अस्तीफा दे दिता। ऑप्शन ए भारत, ऑप्शन बी रूस, ऑप्शन सी कर्नाटक, ऑप्शन डी इन्हां विचों कोई नहीं। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जी, इन्हूं ध्यान नाल सुनना तो याद कर लेना। हाँ जी, राइट आंसर है साढ़े को ऑप्शन सी कर्नाटक। कर्नाटक के मुख्यमंत्री यानी कि सी एम ने बी एस येदियुरप्पा ने आपके आंदे तो अस्तीफा दे दिता, नाल ही इन्होंने उतों के गवर्नर को भी अस्तीफा दे दिता है। हाँ जी, हुण जिहड़े इत्थों के नवें गवर्नर बने हैं उहदा तुसीं नाम याद रख लेना, थामस चंद गहलौत। तो न्यू सी एम कौन बनणगे हजे ये बारे कुछ कोई गल नहीं हुई, जेकर कोई भी न्यूज़ आँदी है रिलेटिड तो असं नैक्सट वीडियो के डिस्कस कर लवेंगे। हाँ जी, तो गल करते हैं असी बी एस येदियुरप्पा की। हाँ जी, ये 4 साल कर्नाटक के मुख्यमंत्री रह चुके हैं, तो इन्होंने हुण जिहड़ा आपका कार्यकाल 2 साल पूरे रहे है ये सी एम, हुण इन्होंने पर अस्तीफा दे दिता। हाँ जी, इस जिहड़ा अस्तीफा देने वाले इस तरह करने वाले ये कर्नाटक के पहले मुख्यमंत्री होए आ।
जिथे भी क्वेश्चन दे विच पहला आ गया, मैं बार बार कहनी हुंदी आ कि बहुत इंपॉर्टेंट बन जाता, तो उन्होंने ध्यान नाल याद रख्या करो। हाँ जी, नैक्सट क्वेश्चन आ साडे कोले, विश्व एथलीट चैंपियनशिप विच प्रिया मलिक ने 73 किलो भार वर्ग विच किहड़ा तगमा जितया। ऑप्शन ए सोने का तगमा, ऑप्शन बी चांदी का तगमा, ऑप्शन सी तांबे का तगमा, ऑप्शन डी इन्हां विचों कोई नहीं। राइट आंसर है जी मेरे कोले ऑप्शन ए सोने का तगमा। जेकर चांदी के तगमे की गल करिए तां ए मीराबाई चानू ने जितया वा रीसेंटली। हाँ जी, नैक्सट क्वेश्चन है साढ़े कोले, केड़े राज दे रामप्पा मंदिर नू यूनैसको की विश्व विरासत सूची में शामिल किया गया है। हाँ जी, हुण गल आई है इत्थे शामिल किया गया है, तो तुसी इस गल का ध्यान रखना, ठीक है जी। ऑप्शन ए भारत, ऑप्शन बी आस्ट्रेलिया, ऑप्शन सी चीन, ऑप्शन डी तेलंगाना। राइट आंसर है जी मेरे को ऑप्शन डी तेलंगाना। हाँ जी, ध्यान रखने लई गल मैं क्यों की सी, क्योंकि यूनैसको ने हुणे हुणे असी थोड़े दिन पहला क्वेश्चन किया वा कि लीवरपुर जिहड़ी विश्व विरासत सूची उहदे विचों हटा दिता, ठीक है जी। इहनू भी तुसी याद रखना, लीवरपुर विरासत लीवरपुर मैं यूनैसको ने विश्व विरासत सूची के हटा दिता है, तो तेलंगाना में एक मंदिर आ रामप्पा नाम का मंदिर उन्होंने शामिल किया गया वा। तो थोड़े दिन पहला आप एक क्वेश्चन किया कि ग्वालियर और ओरछा भी विरासत सूची के शामिल किया गया है। ओके जी, हुण तक जे असी देखिए तो हुण भारत में 39 वर्ल्ड हैरीटाइज साइट हो गई हैं, इस गल नूं तुसीं ध्यान रखना। हाँ जी, किस देश के खिडारी यांग किसम ने टोक्यो ओलंपिक 2020 पहला सोन तगमा जितया सी। ऑप्शन ए भारत, ऑप्शन बी आस्ट्रेलिया, ऑप्शन सी चीन, ऑप्शन डी जापान। राइट आंसर है जी साढ़े को ऑप्शन सी चीन। नैक्सट क्वेश्चन वाल मूव करते हैं, डिफरेंटली एबलड स्पोर्ट्समैन 2019 अवार्ड किसनों दिता गया है। ऑप्शन ए नारिस कमल, ऑप्शन बी प्रमोद भगत, ऑप्शन सी मीराबाई चानू, ऑप्शन डी इन्हां विचों कोई नहीं। राइट आंसर है जी मेरे कोले ऑप्शन बी प्रमोद भगत। प्रमोद भगत नू विभिन्न एबलड स्पोर्ट्समैन का 2019 अवार्ड दिता गया वा। हाँ जी, जिहड़ा ये अवार्ड आ विराट कोहली फाउंडेशन वालों दिता जाता वा। हाँ जी, 2017 के विच पुरस्कार आ जिहड़ा मिलना शुरू होया सीगा। ते जेकर असी प्रमोद भगत की गल करिए तां इह इस बार दुबई बैडमिंटन विच 2 गोल्ड मैडल जित चुके आ। हाँ जी, नैक्सट क्वेश्चन आ साडे कोले, इस वीडियो दा लास्ट क्वेश्चन आ, इस दे नाल ही साडी वीडियो खत्म हो जाएगी। जेकर वीडियो चंगी लगी होवे तां प्लीज़ लाइक ते शेयर जरूर कर देना। हाँ जी, किस नूं सिविल हवाबाजी सुरक्षा ब्यूरो का डीजी नियुक्त किया गया है। ऑप्शन ए नासिर कमल, ऑप्शन बी प्रमोद भगत, ऑप्शन सी मीराबाई चानू, ऑप्शन डी इन्हां विचों कोई नहीं। राइट आंसर है जी मेरे को ऑप्शन ए नासिर कमल। हाँ जी, इस दे नाल ही साडी अज दी वीडियो खत्म होंदी है। जेकर वीडियो चंगी लगी हो तां प्लीज़ लाइक ते शेयर जरूर कर देना, नाल ही नाल नोटिफिकेशन बैल नूं ऑन कर लो तां जो मेरे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन तुहानूं मिलती रहे। धन्यवाद जी।